नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल ऑनलाइन सॉल्यूशन में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं UPSSC जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट जारी हुआ है। तो आप कैसे चेक करेंगे, किसका रोल नंबर है, सारी जानकारी मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें, जिससे कि आप देख पाएंगे हर रोज़ एक नई वीडियो। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन या कंप्यूटर गूगल क्रोम ब्राउज़र पर आना है। यहाँ आपको डाल देना है सरकारी रिजल्ट.com। डालने के बाद ये देखिए रिजल्ट वाले कॉलम में आपको दिखाई देगा UPSSC जूनियर असिस्टेंट 2016 टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट। इसे आप ओपन करेंगे तो ये देखिए ये यूनियन उत्तर प्रदेश सबॉर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन कमीशन की तरफ से जारी है। इसमें आपको नीचे आ जाना है, डाउनलोड टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट, इसको आप ओपन करेंगे तो ये देखिए PDF ओपन हो रही है। 14 पेज की PDF है। ये देखिए उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक सामान्य चयन प्रतियोगिता परीक्षा टंकन परीक्षा में सफल एवं चयन के अगले चरण साक्षात्कार हेतु अभ्यर्थियों की सूची। ये देखिए सारे रोल नंबर यहाँ पे शो हो रहे हैं। ये देखिए सारे रोल नंबर यहाँ पे शो हो रहे हैं। आप इसमें अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।